क्या एसएसडी लगाना लैपटॉप में? चलो फिर। सबसे पहले देखते हैं कि हमें क्या क्या सामान सामग्री की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले चाहिए होगा एक लैपटॉप, जो बहुत ही ऑब्वियस सी बात है, लेकिन देख लो एक बार फिर भी, क्योंकि अगर आप कहीं और लगाने का सोच रहे थे इसके तो कोई बात नहीं, अपने अपने शौक हैं सबके। तो और फिर हमें चाहिए होगी एक एसएसडी, और मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ किंगस्टन की 240 GB की एसएसडी। आपको सेम प्राइस में वेस्टर्न डिजिटल वगैरह की भी मिल जाएगी, ए डेटा की मिल जाएगी, आप कोई भी खरीद सकते हो। पर मैं किंगस्टन की यूज़ कर रहा हूँ, और फिर आप 120 GB के साथ भी जा सकते हो। तो देखो बात यह है कि आप अपनी एसएसडी को हार्ड डिस्क के साथ स्वैप कर सकते हो, उसकी जगह पे लगा सकते हो, या तो फिर आप उसको सीडी ड्राइव की जगह पे लगा सकते हो। तो मैं लगाने वाला हूँ उसको सीडी ड्राइव की जगह पे। अगर आपके लैपटॉप में सीडी ड्राइव है तो आप भी लगा सकते हो। तो सीडी ड्राइव की जगह पे लगाने के लिए आपको चाहिए होगी एक कैडी। सो मैं यहाँ पे कैडी जो यूज़ कर रहा हूँ उसका भी मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, मतलब हर एक जो भी सामान सामग्री है सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो कैडी में लगाने से क्या होगा कि मेरे पास हार्ड डिस्क भी होगी जो ऑलरेडी प्रेजेंट है मेरे लैपटॉप में, और एसएसडी भी होगी। तो मैं विंडोज़ अपना एसएसडी में इंस्टॉल कर दूंगा, और जो अपने बाकी डेटा वगैरह है वो मैं हार्ड डिस्क में रखूँगा। तो आप भी वैसे ही कर सकते हो। तो अब आपको पता चल गया कि ये तीन चीज़ें ही चाहिए हमें, कैडी, एसएसडी और लैपटॉप। तो चलिए देखते हैं कि अब कैसे हम करने वाले हैं, कैसे हम इंस्टॉल करेंगे, कैसे लैपटॉप को खोलना है और कैसे सब कुछ लगाना है अंदर। हाँ, तो लैपटॉप जो है वो मोस्टली बैक कवर के साइड से खुलता है। तो सबसे पहले आपको बैक कवर के जितने भी स्क्रूज हैं उनको निकाल लेना है। और एक चीज़ ध्यान रखना है कि स्क्रूज को ऑर्गेनाइज करके रखना है, क्योंकि वो अलग अलग साइज के हो सकते हैं। तो आपको याद होना चाहिए कि कौन सा कहाँ पे लगने वाला है। उसके बाद आप जैसे ही धीरे धीरे बैक कवर को लिफ्ट करोगे तो वो बाहर आ जाएगा। अब देखो, आपका लैपटॉप हो सकता है थोड़ा अलग तरीके से खुलता हो, ऐसा चांसेस है। तो इसके लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप यूट्यूब पे जाके अपने लैपटॉप का डिसअसेंबली वीडियो देख लो। तो आपको इजीली आइडिया लग जाएगा कि आपके लैपटॉप को कैसे खोलना है। तो देखो, ये जो ब्लैक कलर का ये आपके हार्ड डिस्क है, तो हमें तो सीडी ड्राइव को निकालना है। तो ये सिल्वर कलर की जो सीडी ड्राइव दिख रही है उसको निकालने के लिए आपको सबसे पहले उसके स्क्रू को निकालना होगा। उसके बाद आप जैसे ही उसको स्लाइड करोगे सीडी ड्राइव को बाहर की तरफ, तो इजीली बाहर आ जाएगी। अब आपको अपनी एसएसडी को कैडी के अंदर लगाना है। तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, खाली आपको स्लाइड करना होगा, और हो सकता है थोड़ा फोर्स लगाना पड़े तो लगा देना, डरना मत, ऐसा कुछ टूटे वूटेगा नहीं। आपको ये जो सीडी ड्राइव के ऊपर का पोर्शन है, ये जो कवर है, उसको भी खींच के बाहर निकाल देना है और उसको कैडी के ऊपर लगा देना है। तो इससे क्या होगा, जब कैडी हम वापस लगाएंगे लैपटॉप में तो वो अच्छा फिनिश दिखेगा। तो इसलिए आप उसको लगा देना कैडी। ये सीडी ड्राइव के ऊपर एक छोटा सा मेटल का पोर्शन भी होगा, तो इसको भी आपको निकाल लेना है और फिर कैडी के ऊपर लगा देना है। तो कैडी में ऑलरेडी होल्स दिए होंगे जहाँ पे इसको लगा सकते हो। तो मेरे केस में ये होल्स थोड़े छोटे थे, तो मैंने स्क्रू ड्राइवर डाल के उसको बड़ा कर दिया। तो अगर आपके केस में हो तो आप भी कर सकते हो। तो इसके बाद देखो, आपकी कैडी रेडी हो चुकी है। आपको सिर्फ जहाँ से सीडी ड्राइव निकाला था आपने, वहाँ पे कैडी को स्लाइड कर देना है और जो स्क्रूज हैं उनको टाइट कर देना है। तो इसके बाद आपका एसएसडी इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। तो आप एक बार देख लो कि सब कुछ कैसे दिख रहा है फाइनली। इसके बाद आप बैक कवर लगा सकते हो क्योंकि आपका एसएसडी इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको दिस पीसी पर राइट क्लिक करना है और मैनेज में जाना है। उसके बाद आपको डिस्क मैनेजमेंट में जाना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो 2 डिस्क दिखा रहा है, और ये सेकेंड डिस्क जो है 222 GB, ये हमारी एसएसडी है। इसका मतलब ये है कि हमारी एसएसडी डिटेक्ट हो चुकी है, मतलब हमने सक्सेसफुली इंस्टॉल कर दिया एसएसडी। अब देखो, ये पार्टीशन स्टाइल पूछ रहा है। तो मोस्टली जो रिसेंटली विंडोज़ है, विंडोज़ 10 वगैरह, उसमें जीपीटी पार्टीशन होता है। तो आप उसको सेलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर दो। तो अब आपको क्या करना है कि एसएसडी में से एक नया सिंपल वॉल्यूम बना लेना है। तो राइट क्लिक करके न्यू सिंपल वॉल्यूम पे क्लिक कर देना और नेक्स्ट नेक्स्ट करना। तो आपको एसएसडी का नया वॉल्यूम बन जाएगा। उसके बाद आप देखो, यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा एसएसडी दिखा रहा है यहाँ पे, मतलब कि एसएसडी हमारा रेडी है यूज़ करने। तो अब देखो, आपके पास 2 ऑप्शन है। एक तो आप अपनी हार्ड डिस्क को एसएसडी के ऊपर क्लोन कर सकते हो। तो उसके लिए अलग अलग सॉफ्टवेयर जैसे मैक्रियम रिफ्लेक्स और मिनी टूल के सॉफ्टवेयर आते हैं, आप वो यूज़ कर सकते हो। तो देखो, इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखना होगा कि आपके हार्ड डिस्क का जो डेटा है वो एसएसडी के साइज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वरना क्लोन नहीं हो पाएगा। और दूसरा ऑप्शन ये है कि आप विंडोज़ को फ्रेश इंस्टॉल कर सकते हो बूटेबल पेन ड्राइव बना के अपनी एसएसडी के ऊपर। तो मैं भी वही करने वाला हूँ, फ्रेश इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो मैं आपको भी वही सजेस्ट करूँगा कि आप फ्रेश इंस्टॉल कर लो, क्योंकि उसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, आप आराम से फ्रेश इंस्टॉल कर सकते हो एसएसडी के ऊपर। और अगर देखो, आपको ऐसा लग रहा है कि आपके लैपटॉप के साथ विंडोज़ आया था और फ्रेश इंस्टॉल करोगे तो वो चला जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप जैसे ही फ्रेश इंस्टॉल करोगे और जैसे ही आप विंडोज़
को इंटरनेट से कनेक्ट करोगे वो तुरंत ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाएगा। तो मैं वही कहूँगा कि आप फ्रेश इंस्टॉल कर लो एसएसडी के ऊपर। तो आई होप कि आपको ये सब चीज़ें समझ में आई होंगी, सब कुछ कैसे करना है। तो अपनी श्रद्धा के हिसाब से आपको जो भी लाइक शेयर सब्सक्राइब वगैरह करना हो कर देना। ठीक है, फिर कभी मुलाकात होगी ऐसे ही। चलो बाय।